दोस्तों आज मैं बनाऊंगा लिक्विड नूडल्स। ये देखो पहले नूडल्स को दे दिया, उसके बाद सारा मसाला को दे दिया, चिकन का 2 पीस दे देता हूँ, बस हो गया है। थोड़ा सा पानी दे देता हूँ और मेरा नूडल्स तैयार हो गया है। मैं खा लेता हूँ जल्दी जल्दी, बहुत बढ़िया लग रहा है यार। ये लो बॉस, तुम्हारे लिए कुल्फी का आइसक्रीम लेकर के आ चुका हूँ। ओके छोटू थैंक्स, उधर जाओ मेरे भैया है। अरे छोटू आइसक्रीम लेकर के आया, मैं तो ले लूंगा। अरे नहीं दूंगा रे, ये तेरे लिए नहीं है, मेरे जानू के लिए है। जानू ये लो तुम्हारे लिए आइसक्रीम लेकर के आया हूँ। दोस्तों उसके बाद क्या हुआ वो देखने से पहले दोस्तों मैं प्रभु के पास आप सभी के लिए प्रार्थना करता हूँ, जो बंदे इस वीडियो को लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, उसको परिवार को प्रभु हमेशा लिए खुश रखे। अरे छोटू ये आइसक्रीम तो मैं खाऊंगा। हाँ हाँ खा लेता हूँ। अरे तूने मेरे आइसक्रीम खाया, ये ले। अरे छोटू रुक रे, मेरे को नोच रहा है क्यों ऐसे, बहुत दर्द हो रहा है यार।